हाय फ्रेंड, मैं अंकित अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ। ये महिंद्रा का 415 डिया है जो स्टार्ट नहीं हो रहा था। इसका सेल्फ नहीं ले रहा था, घड़र घड़र की आवाज़ कर रहा था, जिसका मैंने फ्लाईव्हील को बाहर निकाल लिया। इसका देखिए ये फ्लाईव्हील का रिंग है जो कि ये स्लिप हो गया था। दांत जो है इसका आधा कट गया था, जिसकी वजह से हड़र हड़र कर रहा था और स्टार्ट नहीं हो रहा था, कर कर की आवाज़ दे रहा था खाली। इसको मैंने निकाल लिया और न्यू भी मंगा लिया। अगर आप लोग मेरी चैनल पे पहली बार आए तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बेल आइकन को प्रेस करें। ये देखिए इसका रिंग गियर है फ्लाईव्हील का, जो महिंद्रा का जेनविन है, और इसका प्राइस है 1715 रुपया। महिंद्रा का जेनविन है। ये देखिए इस टाइप से रहना चाहिए। ये कंप्लीट न्यू है और ये जेनविन है। इसको हम फिट करेंगे। इसको फिट करने से पहले इसको गर्म किया जाता है, हीट करेंगे, इसके बाद अपने आप ये फिक्स हो जाएगा। इसको मैंने गर्म होने के लिए डाल दिया हूँ। ये गर्म हो रहा है तब तक। अब इसको जो है फ्लाईव्हील पे रखेंगे, थोड़ा सट लगाएंगे, अपने आप चला जाएगा। पूरा हीट होने के बाद अपने बैठ जाता है। ये बैठ गया है और हैमर से थोड़ा सा प्रेस करेंगे, ये बैठ जाएगा अपनी जगह पे। ये कंप्लीट हो चुका है। इस टाइप से ये बैठ जाता है। इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, ये फिक्स हो जाएगा। ये फिक्स हो चुका है। इसको हम क्रैंक में फिट करेंगे, इसके बाद क्लच प्लेट लगाएंगे, इसके बाद इंजन को जोड़ेंगे। ये कंप्लीट हो जाएगा। ये जो फ्लाईव्हील टाइट रहता है 6 बोल्ट पे टाइट रहता है। ये 6 बोल्ट है 16 mm की। इसको कंप्लीट करके फिर आप लोगों को दिखाते हैं। ये कंप्लीट हो चुका है। थैंक यू दोस्तों। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।